मैंने आज ईयरफोन मंगवाया है एप्पल का, बहुत दिन इंतजार किए तो आज ये फिलहाल आ चुका है। आप सबको अनबॉक्सिंग फिर गाइस दिखाते हैं, क्या रिव्यू है, क्या साउंड है, क्या बेस है, उसका सब हम लोग दिखाते हैं अनबॉक्सिंग के लिए। बस थोड़ा देर की हम लोग अनबॉक्सिंग वीडियो आपके पास। तो आज हमारा पैकेज आ चुका है, जो एप्पल का एयरपॉड्स जिसको हमने फ्लिपकार्ट से मंगवाया है। आप लोग देख सकते हो यहाँ से। चलिए इसको ओपन करते हैं और इसका क्वालिटी वगैरह सब कुछ आपको बताता हूँ। इसको हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है और कितना ही अच्छा पैकेजिंग है इसका। और तो टच करके पता चल रहा है कि बहुत ही प्रीमियम है ये। तो इसको देखते हैं इसके डब्बा में हमें क्या क्या मिलता है। तो हमें मिला ये 2 यूज़र गाइडलाइंस, जिसको हम रखते हैं साइड में। आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ, जो ये हमारे किसी काम का नहीं है। और हम फोकस करते हैं अपना एयरपोर्ट्स पे। तो एयरपोर्ट्स को यहाँ से ओपन कर लेते हैं और देख सकते हो कितना अच्छा पैकेजिंग है इसका। एप्पल वालों ने सही में बहुत ही अच्छा पैकेजिंग दिया है। पैकेजिंग पे बहुत ही अच्छा काम किया है एप्पल वालों ने। इसको ओपन कर लेता हूँ यहाँ से। वायर आप लोग देख सकते हो, वायर इसका बहुत ही पतला है, बहुत ही पतला और बहुत ही सॉफ्ट है। तो इसको आपको अच्छे से यूज़ करना पड़ेगा, नहीं तो ये टूट भी सकता है। इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं सबसे पहले। उसके बाद इसको हम फ़ोन से कनेक्ट करके ऑडियो क्वालिटी दिखाएंगे आपको। देख सकते हो आपका वायर अच्छा खासा ये लंबा है, आप वायर पर पतला है ये थोड़ा। इसका साइड ये थोड़ा इसका अच्छा साइड नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही आराम से टूट सकता है। तो इसको हमें बहुत ही संभाल के यूज़ करना पड़ेगा। चलिए फ़ोन से कनेक्ट कर लेते हैं इसको और देखते हैं ये काम, इसका ऑडियो क्वालिटी कैसा है, फिर आपको बताऊंगा। और ये हमने फ़ोन से कनेक्ट कर लिया है। अब यूट्यूब से सॉन्ग प्ले कर लेते हैं, अब देखते हैं इसका ऑडियो क्वालिटी कैसा है। आप लोग को सुनाई दे रहा होगा थोड़ा थोड़ा। अब इससे थोड़ा आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि इसका ऑडियो क्वालिटी कैसा है। मैंने चेक कर लिया है, इसका ऑडियो क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का है गाइस। अगर आपको वायरलेस एयरपोर्ट्स नहीं लेना है तो आप इसको प्रेफर कर सकते हो। अगर आप पबजी खेलते हो तो इसको लगा के पबजी खेल सकते हो। इसमें जो फुट का जो साउंड होता है, वो गेमिंग वगैरह करना चाहते हो ये लगा के तो बहुत ही अच्छा है उसके लिए ये ईयरफोन। हमने कॉल करके भी टेस्ट किया है इसको। इसका कॉलिंग में ये बहुत ही अच्छा है, साउंड बहुत अच्छे से आता है और बहुत तो टेस्ट कर लिया। चलिए अपने कुछ दोस्तों से इसका रिव्यू लेते हैं, इनको कैसा लगता है इसका ऑडियो क्वालिटी, बाकी सब। जो इसका प्राइस है अभी 1800 से 2000 के बीच में रहता है, तो उसके अंदर ये लेना सही होगा कि नहीं, चलिए उनसे पूछते हैं। दोस्त ये ईयरफोन लगाइए और बोलिए आपका साउंड क्वालिटी कैसा है, ये सुन के बताइए। तो ठीक है, सुनिए। साउंड क्वालिटी कैसा है? साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा है और दूसरा एयरफोन से अच्छा लग रहा है। ठीक है, थैंक यू। कहाँ भने चाहिँ रियल रिव्यू अब दिन्छ यसले। मतलब रियल रिव्यू दिनुपर्छ। एकदम 1 2 3 गो आफै निकालेको त्यो रिव्यू। बोलिए कैसा लगा आपको?
साउंड तो अच्छा है ना, लेकिन थोड़ा मतलब बेस कम है। गुड गुड गुड। गुड, ठीक है, थैंक यू। थैंक यू। जो हाई टेबल पे तो भाई नेक्स्ट मॉडल टेस्ट करो ना आलू नेला অভিজ্ঞতা দি ঘরে করেছি আমার সঙ্গে তুই অভির করতে 1 2 3 এই যেমন হাঁটি না कैसा है? तो इसका पैसा है कितना 1700 हुआ। इसकी थोड़ा वर्थ इट है, इसका हर एक क्वालिटी बेस्ट है, वर्थ इट है, मतलब समझ लो फ्री में ठीक मौज है। करो। आप आदमी को रिकमेंड करेगा कि नहीं किनने जी चाहिए? बिल्कुल बेस्ट है, एयरपोर्ट से तो उसका बात है, यही अच्छा है, सबसे ज्यादा यही लो, दूसरा लेने का जरूरत ही नहीं है। चलो ठीक है, थैंक यू। हाँ भैया, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा क्वालिटी है, प्राइस भी अच्छा है, तो इस हिसाब से मैं रिकमेंड करना चाहता हूँ सबको ये लेने के लिए ये एप्पल ने इसको पैसा दिया है।